जय श्री कृष्ण सांग मैंने 15 अगस्ट छुट्टी आउ वर्षा पाग दुई सांग मिसी बाहरिलु नई बढ़ी देखा लगे। नई बढ़ी देखु देखु एमती बहुत गुड़े जगह देखिलु। लास्ट आम यही जगार पहुँचलु। जहाँ को भी जना अच्छे से आमको कमेंट माध्यम निहाती जनइबे। देखंतु केते सारा पानी आमती एठी बढ़ी पानी रे लोक माने असुविधा पड़ जाते। तो एबे वर्तमान आमे बुली बुली के नेक्स्ट गोटे जगह को जाऊँ जो आपण मैंने देखी पारे। तापर किछि बाट गला परे आमे जने भाईना सह देखालु जी कि गुपचुप दौले आ गुपचुप बहुत ही टेस्टी थिला। तो आज एतिकी।